बेबे सच्ची दवाई बताऊं हूँ, जय किसी का खांसी हो रही तो मेरा हो रही थी। देखो मैंने छुआरे दूध में उबाले हैं और अले ये 4-5 ये किस्मस लूँगी और मेरी खांसी कती गायब। तो इसलिए ये तो कती वैसा नुस्खा है, अपने 2 कुछ छवारे उबालो और 2-4 किशमिश खा लो और ऊपर तवे में ताता ताता दूध पी लो, थारी खांसी जुखाम सब खत्म। ना मैं दूध में गुड़ गेरती ना मैं चीनी गेरती, पहले 2-4 किशमिश आता है दूध पी लूँ हूँ, अच्छू आ रहे तो घूट के खा लूँ हूँ और मेरी खांसी में पूरा आराम है। आपने देखा भी होगा भजना में भी ओवे थी। इसमें तो कितने इतने रोकड़ लागते। सही तो है वो नारियल की माँ बिलाजी छुआरे को कने ते डाली और मुंडो को डाली उन्हें बिलाई कर करार था नहीं बेबे छुआरे नर किस्मत ने 2 का डालियो, किसे किसे हाथ लागते रहो हैं फिर इनमें करकराट भी पा जाए है। ये सिलेंडर ने गिर डालते ला रहे, ये फोड़े ना करेंगे जमाए सारे बैठ जाए हैं और के लो भाई ठाकर लग रो और जिन्ने में पेड़ी भी तोड़ देंगे। ये बेबे कोई भी काम करे अपने ध्यान रखे, कोई किसी का ध्यान नहीं रखता है। जिन्ने पर का सिलेंडर लेती आना आराम से ना टेके पट दे तरेड़ आ गई उसका मैं पत्थर में ये कौन सा खर्चा कर देंगे लगवा देंगे हमारी।